आपके सामने ये एक सोने की चिड़िया पाकिस्तान जो भी आता है इसको खाने की कोशिश करता है, ना कि क्या बोला तूने? से लेता है। इंडिया में काफ़ी चीज़ें जो वहाँ नहीं है वो हमारे पाकिस्तान से मंगवाता है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। लेकिन हम लोग जब अपने साथ ही मुखलिस नहीं होंगे तो हम किसी के साथ क्या करेंगे? कौन सी चीजें पाकिस्तान से इंडिया जाती हैं? पाकिस्तान से नमक देख लें आप, उधर नहीं है। दुनिया का दूसरा बड़ा एक्सपोर्टर है इंडिया नमक में, कैसे पाकिस्तान का नमक जाता है? पाकिस्तान अब तो सच बोल दे भोसड़ी के। आज सारी कान इधर पाकिस्तान में है। आप कभी करें, ठीक है, ट्रेड करता है पाकिस्तान नमक ना, और इंडिया के पास नमक नहीं है। और भी बहुत सी चीज़ें जो इंडिया के पास नहीं है, जो